अमेरिका में गोल्फर रहकर भारत में डेयरी फार्म चला रही है। इनका नाम वैश्वी है और ये ग्रेटर नोएडा में शून्य फार्म नामक लगभग 250 गिर गायों का डेयरी फार्म चला रही हैं। इनके पिता एक IAS ऑफिसर हैं। इन्होंने शुरुआत मात्र 10 गायों से की थी और आज ये रोज का 300 लीटर दूध 150 रुपए प्रति लीटर के हिसाब से बेच रही है और इस तरह से हर महीने लगभग 13 लाख रुपए के दूध का प्रोडक्शन हो जाता है। इन्होंने 10 गोपालकों को भी रोजगार दे रखा है और गैस सिलेंडर की समस्या को खत्म करने के लिए बायोगैस प्लांट भी लगवाया हुआ है। आत्मनिर्भर भारत बनने की दिशा में इस गोल्फर बेटी का यह सराहनीय कदम आपको कैसा लगा, कमेंट करके जरूर बताएं और अन्य लोगों तक भी इसे जरूर शेयर करें। धन्यवाद।